अगर आप एक कूलर खरीदने का सोच रहे हैं तो आपने हरगिज ये गलती नहीं करनी। हम आपके लिए कूलर से कम बजट में अब आपके लिए एसी लेके आए हैं। इसका कूलर से बजट भी कम है और बिजली का खर्च भी कूलर से हाफ रह जाएगा और आप एसी वाले मजे लेंगे। ये एसी आपको सीजन के मुकाबले में 10 से 12 हजार सस्ता मिलने जा रहा है। ये एसी आपको सिर्फ और सिर्फ 23,000 में मिलेगा। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी है, बिजली का खर्च बहुत कम है। इसे आप सिर्फ एक सोलर प्लेट में भी चला सकते हैं। अगर आपके पास कोई 1000-1200 वाट वाला यूपीएस है तो ये उस पर भी इजीली ऑपरेट हो जाएगा। इसकी कूलिंग बहुत अच्छी है, आपके 10 बाई 10 या 10-12 के रूम को फुल चिल कर देगा। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी है, इसका बिजली का खर्च बहुत कम है। अगर आप इस विंडो एसी को परचेज करना चाहते हैं तो शो विजिट कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस करने के लिए नंबर नोट कर लें 030798477788।